हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल फार्मासिस्ट केयर। मैं हूं रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट महेंद्र सिंह। आज मैं फिर से हाजिर हूं आपके सामने एक नई इन्फॉर्मेशन लेकर, जो कि हेल्थ केयर से रिलेटेड है, आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित हो सकती है। आज के हमारे इस इंपॉर्टेंट वीडियो में हम बात करने वाले हैं ली कफ टैबलेट के यूजेस, डोजेज और साइड इफेक्ट्स के बारे में। ली कफ टैबलेट जो कि एक ड्राई कफ से रिलीफ प्रोवाइड करने के लिए कॉम्बिनेशन मेडिसिन है, जिसका उपयोग सिर्फ ड्राई कफ के ट्रीटमेंट में किया जाता है। या फिर हम ऐसे कहें कि इस टैबलेट का उपयोग जो सूखी खांसी होती है उसके ट्रीटमेंट में किया जाता है, ना कि जो वेट कफ होता है। मतलब गीली खांसी में इस टैबलेट का कोई उपयोग नहीं है। और इस टैबलेट को सूखी खांसी के साथ साथ जो एलर्जिक सिम्टम्स होते हैं, मतलब सर्दी खांसी के समय जो एलर्जिक सिम्टम्स होते हैं, जैसे कि नाक का बहना, छींक आना, आंखों में पानी आना, गले में दर्द, इन सिम्टम्स में भी इस टैबलेट का उपयोग किया जा सकता है। इन सिम्टम्स से रिलीफ प्रोवाइड करता है। ये ड्राई कफ के लिए बहुत ही बढ़िया मेडिसिन है। इस ली कफ टैबलेट की जो एक स्ट्रिप है 10 टैबलेट का, इसकी जो मार्केट प्राइस है 25 रुपीज है और ये एक लीफोर्ड हेल्थ केयर कंपनी के द्वारा बनाया गया मेडिसिन है। ली कफ टैबलेट्स का जो ये शानदार कॉम्बिनेशन है, ये ड्राई कफ के ट्रीटमेंट में बहुत ही शानदार रिजल्ट्स देता है। जैसे कि जो ड्राई कफ का मतलब ये है कि जो चेस्ट के अंदर जो बलगम है या फिर जो कफ है वो जमा हो जाता है। मतलब पुरानी खांसी होती है जिसके अंदर कफ चेस्ट के अंदर जमा हो जाता है, उसको जमाव को खोलने के लिए इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है। ये क्या है कि जो बलगम है उसको लूजन करके बाहर एक्सपेल करने का काम करता है। टैबलेट लेने के बाद जो बलगम या फिर कफ होता है वो आसानी से बाहर आ जाता है और सूखी खांसी से रिलीफ मिल जाता है। और धीरे धीरे इसके साथ साथ जो एलर्जिक सिम्टम्स है वो भी ठीक हो जाते हैं और ब्रीदिंग में थोड़ी आसानी हो जाती है। और इस टैबलेट को यूज करने के साथ साथ आपको गर्म पानी, मतलब हल्के गर्म पानी के साथ गार्गलिंग, मतलब गरारे करने चाहिए, जिससे कि ड्राई कफ से जल्दी छुटकारा मिल सके। और काफी हद तक आराम देता है ये जो वार्म पानी से आप गार्गलिंग करेंगे। और गार्गल के साथ में आप अदरक, मतलब जिंजर या फिर शहद, मतलब हनी को भी यूज कर सकते हैं। हनी और अदरक ये क्या है कि कफ को जल्दी एक्सपेल, मतलब एक्सपेल आउट, बाहर निकालने का काम करते हैं। ये बहुत ही बढ़िया कॉम्बिनेशन है, जो कि ली कफ टैबलेट और ये गार्गल का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा है। इनको आप साथ में यूज करके देखिए, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगा ये। अब हम इस टैबलेट की डोजेज की बात करें तो इस टैबलेट को एडल्ट्स के अंदर, मतलब जो एडल्ट एज है 25 से 30 एज तक, इस टैबलेट को दिन में 2 से 3 बार लिया जा सकता है। और बच्चों के अंदर इस टैबलेट को 8 से 15 साल तक के बच्चों के अंदर इस टैबलेट को दिन में 1 से 2 बार यूज किया जा सकता है। अब हम वीडियो के अंत में बात करेंगे इस टैबलेट के साइड इफेक्ट्स के बारे में। तो जो नॉर्मल साइड इफेक्ट्स है, नोजिया हो सकता है, वॉमिटिंग है, डायरिया है, या फिर स्टोमक अपसेट, स्टोमक पेन, इंडाइजेशन, डिजीनेस, हेडेक, ये सारे इसके सिम्टम्स हैं जो नॉर्मली सिम्टम्स हैं, मतलब इनसे कोई ज़्यादा नुकसान नहीं है। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हमने बात की ली कफ टैबलेट के बारे में, इसके यूजेस, डोजेज और साइड इफेक्ट्स के बारे में डिटेल में बात करी। यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें।